मुश्किल को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं मुश्किल को इंग्लिश में आप डिफिकल्ट या डिफिकल्टी कह सकते हैं डिफिकल्ट या डिफिकल्टी जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि नई भाषा सीखना मुश्किल हो सकता है लेकिन अभ्यास के साथ सरल हो जाता है तो आप कह सकते हैं लर्निंग अ न्यू लैंग्वेज कैन बी डिफिकल्ट बट विद प्रैक्टिस इट बिकम्स इजियर लर्निंग अ न्यू लैंग्वेज कैन बी डिफिकल्ट बट विद प्रैक्टिस इट बिकम्स इजियर या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने जटिल पहेली को हल करने में मुश्किल का सामना किया तो आप कह सकते हैं ही फेस्ड डिफिकल्टी इन सॉल्विंग द कॉम्प्लेक्स पजल ही फेस्ड डिफिकल्टी इन सॉल्विंग द कॉम्प्लेक्स पजल अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में YouTube पर सर्च कर सकते हैं आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें